हेलो एवरीवन। ये माई ग्लैम से मुझे कुछ अच्छी डील मिल गई थी, जो डील अभी दूसरी प्रोडक्ट्स में भी चल रहे हैं, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और अगर ये फुल वीडियो आपको देखना है तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है। जो मुझे अच्छी डील में मिल गया था, मिनी नेल पॉलिश और एक लिपस्टिक मैंने मंगाया था, जो मुझे बहुत ही कम रेट में मिल गया था, अंडर 200 में। और उसके साथ ये कूपन है जो दिसंबर तक वैलिड है। ये मिनी नेल पॉलिश है और एक प्रोडक्ट मैंने खरीदा है लिपस्टिक। ये देखने के लिए आपको मेरे चैनल पे जाना पड़ेगा। सब्सक्राइब टू माई चैनल फॉर मोर।